दोस्तों, यहाँ पर लड़की रीडिंग मशीन लेकर खजाने की खोज कर रही होती है। तभी रीडिंग मशीन में अचानक से रीडिंग आने लगती है। अब यह लड़कियाँ वहाँ पर खुदाई का काम शुरू कर देती हैं। थोड़ी खुदाई होने के बाद अंदर से एक सफेद कपड़े में बॉक्स निकलता है। ये देखकर ये लड़कियाँ बहुत खुश हो जाती हैं। तभी ये लड़की बॉक्स में से व्हाइट कपड़ा हटा देती है और उसे बॉक्स को हथौड़ी से तोड़ने लगती है। आगे क्या हुआ जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बॉक्स खोलकर देखती है तो अंदर सोने की बहुत सारी ज्वेलरी निकलती है। अब इन लड़कियों का खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए स्टोरी टाइम